इसलिए आप लोग देख सकते हैं बहुत ही ऊपर से खूबसूरत झरना गिर रहा है पानी। और ये इसका शीतल जल होता है, आई मीन बहुत ही ठंडा पानी होता है। तो अगर आप लोग कभी नहीं आए हैं तो प्लान बनाइए और आइए, बहुत ही मज़ा आने वाला है। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बहुत सारे लोग नहा रहे हैं पानी में, हर एक बच्चा से बहुत ही मज़ा आने वाला है। अगर आप लोग एक बार आइएगा तो आपको बार बार आने का मन करेगा। तो आपको बहुत ही अच्छा व्यू देखने को लग रहा है। तो गाइज एक बार जरूर आप लोग आइएगा। तो ऊपर से आप लोग को व्यू दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं बहुत ज़्यादा क्राउड है और नहाने में बहुत सारे लोग इंजॉय कर रहे हैं। तो आप लोग भी आइएगा।